हाय सांगने जय जगन्नाथ वेलकम टू माय चैनल। तो सांगने अपना समस्त भलरे बिंदास रे रहंतु। मो चैनल बहुत सारा भल पाइबा दिन। तो सांगने फास्ट जे मो चैनल देखु सब्सक्राइब करना दी जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करनियंतु और गोटे लाइक गोटे शेयर करनियंतु। तो सांगने जल्दी जल्दी जानतु सब्सक्राइब आगे करनियंतु। तो सांगने आज चलतु हमर फ्रिज रो पूरा डीप क्लीन करवा। तो बहुत आसान है भाविली आज भिडियोटी आपण मानक कौन रेसिपी नुह आज गोटे डीप क्लीन वीडियो शेयर करी। तो सांगने चलते फास्ट कौन करना फ्रिज रो सब जिन भल भाव में काढ़ी नवा। ता पूर्व आम फ्रिज को ऑफ कर रखी घंटे। तो जमीती कि बरफ थी तो मेल्ट हो पानी हो तो सब परिष्कार भल भाव में हो। तो ये देखो सब ट्रे भी तार जो थिला सब स्टैंड तो सब बाहर कर नवा। जिनस काट सारापर सब स्टैंड को काढ़ी टे बाहर को रखीदे। तापर कौन कर सांग मैंने गोटे कपड़ा नवा। कपड़ा साहाଯ୍य सब आगे पोछि नवा फ्रिज को सुखिला कपड़ा नहीं करी तो भल भाव सब फ्रिज को पोछि देवा। देखो केते सारा असना हो फ्रिज मोर। तो सस फस सब ढाई तो ताकू भल भाव में गोटे कपड़े पोछि नवा फास्ट। तो पोछि सारापर सांग मैंने कौन करना सब कण आपड़ जदि कणरे हाथ पशुनी तादेह ब्रश साहाଯ୍य आपड़ भी घसी पारे। तो ये कौन कर मोर ठीक ठाक हो जाए ब्रश मुझे यूज करनी। तो भल भाव में ताकू पोछि दवा। तो सांग मैंने सुखिला कपड़ा पोछि सारापर एबे कौन करना गोटे पानी तैयारी करियो। पानी माने जेमती माने दागरा भल से छाड़िबो। एबे कौन करिया जो लिक्विड हमर बासन मजा होची से लिक्विड रे हम कौन करबा खाइबा सोडा पके देबा तातरे विनेगर पके देबा। देखु पूरा फेणा है कि बाहर जीवा। ताको कौन करिया ना गोटे कपड़ा ओदा कपड़ा करनबा। ताको कौन करिया नै कि भल भाव में घसीबा जो सब दाग लागिची तो तादेह घसीबा। घसीला फल आमर छाड़ी जीव जेमिति हेले। तापर आपण जदि चाहुचंती लेंबू भी पके देबे तो बास्ना हेनी। जमी फ्रिज में सब जिन रही तार गोटे गंधटा रही जाए तो से रही लेंबू पकईदेवा पड़ो। तो लेंबू ये ना मुझे पकईनी आप पकईदेवे निश्चय। तो सांग ये भल भाव घसी सारापर देखिए सब दाग छाड़। तो दाग छाड़ सारापर एबे कौन करवा ना ओदा कपड़ा को भल भाव में धोईदेवा जोटा लिक्विड आउ लिक्विड की यूज करियानी। तो खाली कपड़ा को साधा पानी रे माने जमती नॉर्मल पानी रे हमर धोईदेवा। धोईकी तो भल भाव में पोछि नवा पूरा जो दागा सब आम छड़े भल भाव में पानी कपड़ा तो धोई तो पारानी ना फ्रिज को से आम कौन करवा ना गोटे ओदा कपड़ा नहीं कि तो भल भाव में पूरा पोछि नवा सब पूरा क्लीन करना पूरा सांग मैंने। तो सांग मैंने एबे तो कौन करा क्लीन हो सारापर फास्ट गोटे आम ओदा कपड़ा पोछि सारापर एबे कौन करा सुखिला कपड़ा नहीं जाओ। सुखिला कपड़ा नहीं सारापर भल भाव में पूरा फ्रिजटा को पूरा फास्ट लास्ट पर्यटन भल भाव में पोछि नवा सुखिला कपड़ा। तो आम फ्रिज पूरा देखिए डीप क्लीन पूरा हो टिके भी असना रही पूरा क्लीन हो। तो ये देखो सांग मैंने फ्रिज पूरा सफा होगा जमी नुआ फ्रिज भाया लगे पूरा क्लीन हो गला। तापर कौन कर सांग मैंने कौन कर तार जो सब थिला स्टैंड गुड़ा ताको एबे भल भाव में धोई नवा। धोईकी ताको टिके सुखे दबा आ सब फ्रिज क्लीन हो गला। एबे तार पार्ट सब को एबे सफा कर नवा। तो सांग मैंने दे चलते फटाफट ताको भी सफा कर नवा। तो ये देखो पार्ट सब सफा हो गला। तो सफा हो सारापर ताको भल भाव टिके पोछि नवा। पोछि सारापर ताको फ्रिज रे लगेदेवा नहीं करी स्टैंड। देखो पूरा स्टैंड गुड़ाक सेट हो गला मोर। तो ये सब जो जिनस बाहर कर पोछि बाचिकी भल साइज भाव में रखीदबा। तो सांग मैंने देखो फ्रिज को पूरा सफा हो गला। एबे सब जिनस पत्र रखीदे साइज करी। तो से देखिए केमती लगे भिडियोटी आपको जब भल लगी निश्चय मत कमेंट बॉक्स रे जनइबा। सब्सक्राइब तो सांग मैंने सब्सक्राइब करने आम चैनल को बहुत सारा भल पाइबा देवे गोटे लाइक गोटे शेयर करने। तो सांग मैंने आज वीडियो को मुझे रखुची। तो रही बाय बाय देखा नेक्स्ट वीडियो रे। प्लीज प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। बाय बाय।